Next one about bitwise left shift operators. In case of bitwise left shift, these operations are performed in the form of 16-bit operations or 16 bits. Therefore, results are also generated in the form of 16 bits in case of 16-bit C compilers. A compiler ka type 32-bit, then operations perform in the form of 32 bits. Since left shift is a first one, it is binary operators. Syntax of left shift is like that. Some operand A, left shift by B. Here A is a first operand, B is a second operand. Logically, range of B must be between 1 to 15. Logically, आप इसके इसमें B का value क्या use करोगे? 1 to 15. Otherwise, इसके अलावा कोई भी operand, second operand का value कर, इसके अलावा remaining कोई भी other value use करोगे, then result क्या मिलेगा? Either same number or maybe zero, depends upon a different types of operands. Just a property बाद में discuss करेंगे. फिलहाल इस b का value क्या होना चाहिए? Must be within this range, because अगर आप किसी number को 16 से shift करा दें, इस केस में result different होंगे. First one, first step of performing left shift operators, convert first operand A into its equivalent binary representation, 16 bit binary representation. अभी मैं सारे operation discuss कर रहा हूँ regarding 16 bit C compiler. Therefore, size of integer is also 2 bytes. Operations are performed in the form of 16 bit. First one क्या हुआ? सबसे पहले converting first operand into its equivalent binary representation. Same as previous rules. Mostly इस केस में required होंगे binary to decimal conversion, decimal to binary conversion. We are repeating one more time same things, or it is also available in previous videos where we are discussing binary to where we are discussing about number system, different types of number conversions. One more times again, generally conversions aapko two types ke conversions required honge, either binary to decimal conversion or decimal to binary conversion. There are two types of conversions are required, binary to decimal or decimal to binary. Binary to decimal किसी number को convert करें, सबसे पहले check करें its sign bit, sign bit of the number. In case of sign bit के case में two possible case होंगे, either 0 or 1. अगर sign bit 0, then इस केस में परफॉर्म किया हुआ डायरेक्टली बाइनरी टू डेसिमल कन्वर्जन. अगर साइन बिट वन है देन, और इंटीजर का साइन कैसा है, साइन बिट इज वन मींस साइंड इंटीजर, साइंड इंटीजर के केस में साइन बिट वन है देन, इस केस में सबसे पहले परफॉर्म मींस साइन बिट वन का मीन क्या, नंबर इज नेगेटिव, नेगेटिव के केस में सबसे पहले रिक्वायर्ड होगा बाइनरी टू टूज कॉम्प्लीमेंट. सबसे पहले परफॉर्म क्या करें, इट्स टूज कॉम्प्लीमेंट. 2's complement के बाद जो भी number आएगा next binary number, then it is converted again into decimal followed by minus sign. Same as decimal to binary conversion. अगर आपके पास कोई decimal integer available है, then इसको convert किसमें कराना है, corresponding binary number. Then इसके इसमें rule discuss किया था about decimal to binary के respect में. Again two possible cases होंगे, either number is positive और नंबर इज नेगेटिव. अगर नंबर पॉजिटिव देन बाइनरी टू सॉरी देन डेसिमल टू बाइनरी कन्वर्जन विल बी परफॉर्म डायरेक्टली. इन दिस केस डेसिमल टू बाइनरी डायरेक्टली. इफ नंबर इज नेगेटिव इन दैट केस, फर्स्ट ऑफ ऑल एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ नंबर, जो भी गिवन नंबर है उसके एब्सोल्यूट वैल्यू के रिस्पेक्ट में काउंट करेंगे नंबर, कन्वर्टिंग नंबर टू बाइनरी फॉर एब्सोल्यूट वैल्यू, फॉर एब्सोल्यूट वैल्यू नंबर टू बाइनरी. आफ्टर दैट अप्लाइंग टूज कॉम्प्लीमेंट, अप्लाइंग टूज कॉम्प्लीमेंट. दैट्स अ रूल फॉर डिफरेंट टाइप्स ऑफ कन्वर्जन्स. क्लियर? इन दैट केस फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आपके पास कोई भी बाइनरी नंबर, कोई भी नंबर अवेलेबल है, अगर इसको शिफ्ट कराना है लाइक दैट, लेट्स सी सम नंबर. फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको एक्सप्लेन करा रहा हूँ रिस्पेक्ट टू 8 बिट्स. अगर 8 बिट्स के फॉर्म में कोई भी बाइनरी नंबर अवेलेबल है, सम बाइनरी नंबर लाइक अ 10 लेफ्ट शिफ्ट बाई 2, 10 लेफ्ट शिफ्ट बाई 2, सपोज दैट
we are representing this information in 8 bits only for conventions, not actual things. अगर 10 को 8 bits में represent करें, first of all required क्या होगा इसके, इसमें converting this 10 into binary. What is the binary number of 10? 1010. What about remaining bits? Remaining bits are filled as 0. Default value of remaining bits are 0. Next one, shifting. What is mean by shifting? Whenever this number is shifted, how many bits? Shift kitne bits mein raha hai? 2 bits mein. To 2 bits mein shift karne ke respect mein jitne bhi bits hain, ye sare ke sare bits left hand direction mein, means that direction mein move honge on the second bits, like that. First of all, this 0 is shifted in that place, means 0. 1, 2. Kitni baar shift karana hai? 2 times from left direction. Count karo from that place. Is place par kya tha? 0. 1, 2. Next time is 0 ko jab shift karein to 0 bhi kahan aayega? In its next bit. Means again 1, 0. Means that one. This will be shifted here. This will be shifted here. Count ka iski position mein kitni ka difference hai? 2 ka. Left hand direction aur right hand direction? Left direction. Next one, shift this number. Isko bhi shift kahan karo? It's left most direction 2 bits. 1, 2. Means that place. Then again 0. 1, 2. Again next time 1. 1, 2. Then next time 0. 1, 2. 0 is here. Again 1. 1, 2. 1 is here. Next one 0. 1, 2. 0 is here. Next one, let's see. जैसे किसी bits को मिसेस number को 8 bit representation में provide किया, 8 bits के case में 2 bits left में shift किया, इसका मतलब क्या है? Means सारे bits left hand direction में 2 bits move होंगे. Then इसके just बाद जो last 2 bits है, now this last 2 bit becomes empty. तो empty bits में assign कराएं some default value. How many default bits are inserted here? In that case, 2 bits. Because second operand का value क्या है? 2. 2 time insert क्या कराएंगे? 0, 0. Next one. Plus, a particular number कितने bits में कंसीडर किया? Only 8 bits. Now, last 2 bits becomes outside. Means, these bits logically considered as removed bits. Means, now this one is not a part of number. Number is considered only that part only. Means, these bits becomes removed bits. How many bits are removed here? There are 2 bits. Remove kitne bits ho rahe hain? 2 bits. How many bits are inserted here? Also 2 bits. Inside bhi kitne bits hue hain? 2 bits. Observe the property. In case of left shift. Left shift mein generally perform kya hoga? 2 operation. Inserting n bits and removing n bits. Insert kitne bits honge aur remove kitne bits honge depends upon value of second operand. In that case second operand ka value 2 hai. So left hand side se kitne bits remove kiye? 2 bits remove. Next one, remove operation kis side par perform karega? Agar left shift operator use kare then remove kis side kare from left hand side. Agar right shift operator then right hand side. Agar remove left hand side mein kiya hai then insertion kis place hoga? From right hand position. Then check this number. Now number becomes 0 0 1 0 1 3 times 0. What is the its decimal value? जब इसका decimal value test करेंगे, this one 2 the power 5 plus this one is 2 the power 3. 32 plus 8, result is 40. Means जब 10 को 8 bits में 2 से right shift left shift कराएं, तो इसका result क्या मिलेगा finally? 40. Clear? Next, same operation again we are performing. Real mein ye operation kitne bits par perform honge? 16 bits, not a 8 bits. Most important case, because integer will takes 2 bytes. Next one, some comparison of priority table. Means in that case, shifting ke case mein generally aap 2 types ke operation consolidate karoge. Remove n bits or insert n bits. In both case, left shift as well as राइट शिफ्ट ऑपरेटर. मींस मैं इन दोनों ऑपरेटर के रिस्पेक्ट में ऑपरेशंस को लिए रूल्स के अकॉर्डिंग टेबल्स प्रोवाइड कर रहा हूं. जस्ट टेबल नोट डाउन दिस टेबल.
consulted on that table. How many operators are there? Either left shift or right shift. How many operations are there? In this case of perform, kya karein? Either remove operations, means remove or delete n bits, or insert n bits, or insert n bits. Next one, what is the value of inserted bit? Means what is the value of inserted bits? First of all, सबसे पहले आइडेंटिफाई करें टाइप ऑफ ऑपरेटर. इफ ऑपरेटर इज लेफ्ट शिफ्ट, लेफ्ट शिफ्ट के केस में रिमूव ऑपरेशन किस साइड से कराएं? फ्रॉम लेफ्ट पोजीशंस. कितने बिट्स रिमूव करें? डिपेंड्स अपॉन रिमूव नंबर ऑफ एन बिट्स फ्रॉम, अगर आपके पास कोई वैल्यू है, सम वैल्यू, दिस वैल्यू शिफ्टेड बाई n bits. तो इस केस में रिमूव कितने बिट्स होंगे? n bits, और इंसर्ट भी कितने बिट्स होंगे? ऑल्सो n bits. रिमूव ऑपरेशन किस पे कराएंगे? अगर लेफ्ट शिफ्ट है देन रिमूव फ्रॉम लेफ्ट हैंड डायरेक्शन, अगर राइट शिफ्ट ऑपरेटर देन रिमूव फ्रॉम राइट डायरेक्शन. मीन्स के नेम से आप मैच कर सकते हो. रिमूव ऑपरेशन या तो लेफ्ट हैंड साइड से परफॉर्म करें या फिर राइट हैंड साइड, डिपेंड्स अपॉन टाइप्स ऑफ ऑपरेटर. अगर लेफ्ट शिफ्ट के केस में रिमूव ऑपरेशन लेफ्ट हैंड साइड से परफॉर्म हो रहे हैं, देन इंसर्ट का करा हुआ इंसर्ट एन बिट्स अगेन राइट हैंड साइड, जस्ट अपोजिट ऑफ रिमूव डायरेक्शन. अगर रिमूव लेफ्ट हैंड साइड से किया देन इंसर्शन का हुआ राइट हैंड साइड में. अगर रिमूव राइट हैंड साइड से किया, इन केस ऑफ राइट शिफ्ट ऑपरेशन, राइट शिफ्ट के केस में रिमूव किस प्लेस करें? फ्रॉम राइट डायरेक्शन. देन इंसर्ट लेफ्ट डायरेक्शन. What is the value of inserted bit? Inserted bit is always zero. What is the value of inserted bit? Always zero. But in case of, what is the value of inserted bit in right shift? Right shift के केस में सारे bits right hand side में shift होंगे, तो इसका मतलब क्या, कहीं ना कहीं sign bit भी shift हो रहा है. Sign bit shift होगा तो इस केस में inserted bit क्या हुआ? Always sign bit, or depends upon integer. Generally integer two form में represent होंगे, either signed or unsigned. If integer is signed, और integer का type क्या? Signed. Signed के case में insert क्या हुआ? Same as sign bit. अगर sign bit zero है, if सेम एज साइन बिट. अगर साइन बिट क्या है? इफ साइन बिट इज जीरो देन इंसर्टेड बिट इज ऑल्सो जीरो. इफ साइन बिट इज वन देन इंसर्टेड बिट इज ऑल्सो वन. मीन सेम एज साइन बिट. बट इन केस ऑफ अनसाइंड इंटीजर, इफ इंटीजर इज अनसाइंड, अनसाइंड के केस में, अनसाइंड मीन्स पॉजिटिव, पॉजिटिव के केस में ऑलवेज इंसर्ट करा हुआ सेम एज लेफ्ट शिफ्ट, मीन्स ऑलवेज जीरो. मीन्स इन केस ऑफ राइट शिफ्ट, सबसे पहले आइडेंटिफाई करेंगे आप ऑपरेशंस किसके लिए करा रहे हो, साइंड और अनसाइंड. अगर साइंड इंटीजर है देन इंसर्ट क्या हुआ? ऑलवेज सेम एज साइन बिट. बट इन केस ऑफ इफ नंबर इज अनसाइंड देन ऑलवेज इंसर्टेड जीरो. मीन्स सारे रूल सभी लेफ्ट शिफ्ट और राइट शिफ्ट ऑपरेशंस पे परफॉर्म कराएंगे थ्रू आउट दैट. अगर आप इन ऑपरेशंस को फॉलो करो देन कोई भी ऑपरेशन डायरेक्टली आपके लिए परफॉर्म करना पॉसिबल विदाउट बार बार, इस केस में बार बार बिट रिप्रेजेंटेशन मीन्स शिफ्टिंग परफॉर्म कराने की नीड नहीं हुई, डायरेक्टली अप्लाई करना पॉसिबल. चेक सम एग्जांपल. फर्स्ट वन, वन लेफ्ट शिफ्ट बाई वन, वन लेफ्ट शिफ्ट बाई वन. फर्स्ट स्टेप क्या, कन्वर्ट वन इंटू 16 बिट बाइनरी रिप्रेजेंटेशन. तो वन के रिस्पेक्ट में आप कहें 16 बिट्स में इसका बाइनरी वैल्यू क्या हुआ? रियल में देखा जाए तो 1 का बाइनरी क्या है? ऑल्सो 1. बट इन केस ऑफ 16 बिट्स, 16 बिट्स के केस में क्या आएगा? 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, एंड फाइनली 0, 0, 1. दिस इज द बाइनरी नंबर ऑफ 1 इन 16 बिट रिप्रेजेंटेशन. आफ्टर दैट देन अप्लाई शिफ्टिंग. इस केस में 1 शिफ्ट कितने से हो रहा है? इन दैट केस 1 विल बी शिफ्टेड बाई 1. वन विल बी शिफ्टेड बाई वन. मीन सारे बिट्स जब लेफ्ट में शिफ्ट होंगे तो रिमूव कितने बिट्स होंगे? हाउ मेनी बिट्स आर रिमूव्ड हियर? मीन्स जनरली जस्ट प्रीवियस टेबल मैंने एक्सप्लेन किया था, लेफ्ट शिफ्ट के केस में टू ऑपरेशंस परफॉर्म करेंगे, रिमूव एन बिट्स एंड इंसर्ट एन बिट्स.
रिमूव ऑपरेशन किस साइड से परफॉर्म होगा? इफ ऑपरेटर इज लेफ्ट शिफ्ट देन रिमूव एन बिट्स फ्रॉम लेफ्ट पोजिशन, लेफ्ट मीन दैट वन, शिफ्टिंग वन से हो रहा तो रिमूव कितने बिट्स करें, वन बिट्स। नाउ दिस पार्ट बिकम्स पार्ट ऑफ नंबर। नेक्स्ट ना बिट वन बिट से रिमूव करने के बाद अब रिमेनिंग बिट्स कितने बचे हैं, 15, इनको 16 में कन्वर्ट करने के लिए रिक्वायर्ड क्या नीड क्या हुई, इंसर्टिंग वन बिट्स। तो इंसर्ट कितने बिट्स करा, वन। अगर रिमूव लेफ्ट हैंड साइड से किया देन इंसर्शन किस पे से हो, राइट हैंड साइड, इंसर्टेड बिट इज ऑन द राइट पोजिशन। वाट इज द वैल्यू ऑफ इंसर्टेड बिट, ऑलवेज जीरो, इंसर्ट जीरो है। आफ्टर दैट जब इस ऑपरेशन का रिजल्ट काउंट करेंगे, मिस बाइनरी टू डेसिमल, बाइनरी के केस में बात करें तो नंबर का साइन बिट क्या है, जीरो, नंबर इज पॉजिटिव। अगर नंबर पॉजिटिव है देन बाइनरी टू डेसिमल डायरेक्टली पॉसिबल होगा, डेसिमल क्या आएगा इसका सिंपली टू। व्हाट इज द रिजल्ट ऑफ दैट शिफ्टिंग, टू। लेट्स सी वन मोर एग्जांपल अगेन सेम केस, वन लेफ्ट शिफ्ट बाई टू। प्रीवियस केस में वन को शिफ्ट किया था कितने से, वन से, देन रिजल्ट क्या मिला, व्हाट इज द रिजल्ट ऑफ वन लेफ्ट शिफ्ट बाई वन, रिजल्ट इज टू। नेक्स्ट वन, वन लेफ्ट शिफ्ट बाई टू, व्हाट इज द रिजल्ट। इन दैट केस अगेन कन्वर्टिंग वन इंटू बाइनरी 16 बिट बाइनरी रिप्रेजेंटेशन, सबसे पहले रिक्वायर्ड क्या हो, बाइनरी नंबर ऑफ वन इन द फॉर्म ऑफ 16 बिट्स। 16 बिट्स के केस में बाइनरी क्या है, अगेन सेम एज प्रीवियस, सेम। One. Then again remove n bits. How many bits are removed? 2 bits. From which place? Left hand side. 1, 2. Insert 2 bits. Inserted bit is always 0. 1, 0, 0. After that, what is the decimal value? Since sign bit is 0, therefore number is positive and its decimal value kya aayega? 2 to the power 2. 2 to the power 2 is 4. Result of that operation 4. नेक्स्ट वन, वन मोर टाइम्स, शिफ्टिंग वन वाई थ्री। जब वन को थ्री से शिफ्ट करेंगे, अगेन बाइनरी नंबर ऑफ वन, वन का बाइनरी नंबर क्या आएगा, सेम एज प्रीवियस, जीरो जीरो, मीन्स 15 टाइम्स जीरो एंड लास्ट वन इज वन। शिफ्टिंग कितने से कराना है इस केस में, थ्री से, लेफ्ट शिफ्ट, लेफ्ट शिफ्ट के केस में कितने बिट्स रिमूव करें, थ्री बिट्स फ्रॉम लेफ्ट हैंड साइड्स, 1, 2, 3। इंसर्ट अगेन 3 बिट्स, इंसर्ट भी कितने बिट्स कराए, 3। इंसर्टेड बिट का वैल्यू क्या हुआ, ऑल टाइम्स 0, 3 टाइम्स 0। आफ्टर दैट इसका जब डेसिमल नंबर डिस्प्ले कराए, दिस इज द रिजल्ट ऑफ दैट ऑपरेशन, रिजल्टेंट बिट्स, रिजल्ट क्या आएगा इसका, 2 द पावर 3, 2 द पावर 3 इज, जब 1 को 3 से शिफ्ट कराया तो इसके इसमें रिजल्ट क्या मिला, 8। नेक्स्ट टाइम वन मोर टाइम्स, अगेन रिमूव शिफ्टिंग 1 बाई 4, अगेन बाइनरी नंबर ऑफ 1, 0, 0, 0, वन। हाउ मेनी बिट्स आर शिफ्टेड हियर, 4 बिट्स, रिमूव 4 बिट्स, 1, 2, 3, 4। रिमेनिंग कितने बिट्स बचे, 12 बिट्स। देन इंसर्ट भी कितने बिट्स, ऑल्सो 4 बिट्स। अगर रिमूव ऑपरेशन लेफ्ट हैंड साइड से परफॉर्म किया, देन इंसर्शन किस प्लेस पर कराए, ऑन द राइट डायरेक्शन। देन व्हाट इज द डेसिमल वैल्यू आफ्टर शिफ्टिंग, सिंस साइन बिट अगेन 0, नंबर इज पॉजिटिव, देयरफॉर डेसिमल डायरेक्टली पॉसिबल होगा, 2 द पावर 4। 2 द पावर 4 इज इक्वलेंट टू 1, लेफ्ट शिफ्ट बाय 4 इज इक्वलेंट टू 16। क्लियर, दिस इज ऑल अबाउट लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेशंस। वी आर डिस्कसिंग वन मोर एग्जांपल्स, मोर एग्जांपल्स रिगार्डिंग लेफ्ट शिफ्ट। बिफोर दैट वी आर डिस्कसिंग राइट शिफ्ट ऑपरेटर।